ज्वाला का रौद्र रूप हूँ मैं, यज्ञ से निकली काली हूँ। पांडवों का गौरव हूँ मैं, यज्ञ सेनी पांचाली हूँ। यज्ञ से जन्मी वो ज्वाला हूँ, जो सर्वभक्ष कहलाई है। उसका क्या अपमान करोगे, जिसकी लाज स्वयं नारायण ने बचाई है। पांडव और मेरे रिश्ते को नारायण ने सम्मान दिया। तुम मुझ पर लांछन लगाते हो, तुम्हें इतना किसने ज्ञान दिया। नारी को अपमानित करके समझते खुद को वीरेंद्र हो। अरे शरीर से छोड़ो, तुम तो आत्मा से भी दरिद्र हो। अधर्मियों के महिमा मंडन में आगे तुम निकल गए। ग्रंथों की न लाज रखी और श्लोक सभी बदल दिए। अरे हिंदू रीति है, ससुर पिता के समान है। मैंने अंधे का पुत्र अंधा कहा, किस ग्रंथ ने दिया तुमको ऐसा ज्ञान है। अरे कहां से तुम्हें पता चला, किया मैंने तात्री का अपमान था। किस ग्रंथ में ये श्लोक लिखा, या गीता में ये प्रमाण था। स्वयंबर मेरा भव्य हुआ, न किया किसी का भी अपमान था। उठा सका न शिव धनुष को कोई, उठा सभी का अभिमान था। कहते हो तुम नहीं दिया धनुष उठाने, क्योंकि छोटी जाति के कर्ण थे। अरे महामूर्खो, तब जाति नहीं थी, होते केवल चार वर्ण थे। जब धनुष उठाना अंग राज से, तब से उनका चकराया था। इसी प्रतिकार स्वरूप उन्होंने द्युत्सवा में वैश्या कह के बुलाया था। और सूत पुत्र ना कहा किसी को, क्यों तुमने यह जाति का मुद्दा उठाया है। माँ ब्राह्मणी और पिता क्षत्रिय, ऐसा योद्धा सूत पुत्र कहलाया है। मेरे चरित्र पर उंगली उठाकर संतोष कैसे तुम पाते हो। क्या हस्त हुआ था दुशासन का, यह भी भूल जाते हो। लांछन लगा दिया मुझ पर, कारण थी मैं महासंग्राम का। अरे शांति दूत श्री कृष्ण का, प्रस्ताव ठुकराया किसने था 5 ग्राम का। अपमान का कड़वा घूट पिया और शांति प्रस्ताव भिजवाया था। फिर भी श्री कृष्ण की ना बात मानकर दुर्योधन ने युद्ध का बिगुल बजाया था। नारी का अपमान करके सुख कैसे तुम पाते हो। जिस नारी से जन्म लिया है, उससे नजरे कैसे मिलाते हो। जब सहनशीलता चरम पर होगी और अधर्मियों की मनमानी बढ़ती जाएगी, तब कोमल सी ममता की प्रतिमा फिर से तुमको दुर्गा बन दिखलाएगी। दुष्कर्मियों के रक्त का खप्पर भर के चंडी वह बन जाएगी। क्या हस्त हुआ था रक्त बीज का, इतिहास को फिर दोहराएगी। युग जैसे जैसे बढ़ता है, विवेक मनुज अब खोता है। अरे देख नारी की व्याथा को, आज दुर्योधन भी रोता है। अरे देख नारी की व्याथा को, आज दुर्योधन भी रोता है।